एक छोटी बिल्ली मीरा थी जो हमेशा ऊंची छत को निहारती थी। सब कहते थे, ये बहुत ऊंची है, तुम नहीं कर सकती। मीरा के दिल में डर था, पर उसके सपने उससे भी बड़े थे। एक शाम बारिश आई, छत पर एक नन्हा कुत्ता फंस गया। सब डरकर पीछे हट गए। मीरा ने सोचा, या तो मैं कोशिश करूं या हार जाऊं। उसने कूद लगाई, पांव फिसला, लेकिन उसने उसे बचा लिया। अब मीरा सिर्फ बिल्ली नहीं थी, वो बहादुर थी।